तो भाई साहब ये भाई लेके आ गया है फिर से बहुत खतरनाक ट्रैक्टर जो पावरफुल है बहुत। तो देखते हैं इसके साथ ट्रॉली भी है और ट्रैक्टर के चार टायर हैं। तो ट्रॉली को फान दिया और ये ट्रैक्टर के आगे का पता नहीं क्या है, इससे क्या होता है पता नहीं। तो वीडियो को लाइक करो आप फटाफट, तब तक देखते हैं ये क्या होता है इस ट्रैक्टर से। तो वीडियो को लाइक कर दो, अगले वीडियो में बहुत खतरनाक ट्रैक्टर लेके आने वाला हूँ। ये देखो ट्रैक्टर चलने लग गया फुल स्पीड में, बहुत पावरफुल ट्रैक्टर है, इसमें लोड कर सकते हैं कुछ भी। तो फटाफट वीडियो को लाइक